हेलो फ्रेंड्स, क्या आप लोग को पता है सबसे पहले सुख का आंसू राइट आंख से निकलता है और सबसे पहले दुख का आंसू लेफ्ट आंख से निकलता है। क्या ये आप लोगों को पता था? नहीं पता था तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। चलिए सेकंड फैक्ट की तरफ चलते हैं। क्या आप लोगों को पता है जिन बच्चों को रात में नींद नहीं आती है और वह रात भर पढ़ते रहते हैं वो ज़्यादा इंटेलिजेंट और क्रिएटिव होते हैं एंड खुरापाती होते हैं देन नॉर्मल बच्चों से जिन बच्चों को रात में नींद आ जाती है और आराम से खर्राटे मार के सो जाते हैं। क्या आप लोगों को पता है जितनी वर्ल्ड की पॉपुलेशन है उससे दुगनी तिगनी नंबर ऑफ बैक्टीरियाज और वायरस अपनी बॉडी पर होते हैं जो हम लोग को नेकेड आई से सी नहीं होते हैं, ओनली वो हम लोगों को विजिबल होते हैं तो माइक्रोस्कोप से। चलिए स्पोर्ट्स फैक्ट की तरफ चलते हैं। को पता है जो लेमन होता है उसमें ज़्यादा शुगर की क्वांटिटी होती है देन स्ट्रॉबेरी से। आप लोग को लगता होगा रेड स्ट्रॉबेरी ज़्यादा शुगर कंटेन करती है, बट आप लोग गलत है। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। चलिए फिफ्थ फैक्ट की तरफ चलते हैं। क्या आप लोग को पता है जो ग्रासहॉपर होता है जिसे हम हिंदी में टिड्डा कहते हैं उसके कान कहाँ पर होते हैं? नहीं पता? चलो मैं बताता हूँ, उसके कान उसके पेट में होते हैं। चलिए सिक्स्थ फैक्ट की तरफ चलते हैं। क्या आप लोगों को पता है जो फीमेल मॉस्किटो होती है वही हम लोगों का खून चूसती है और वही हमें काटती है, और जो मेल मॉस्किटो होता है वह हमें काटता है पर लेकिन हमारा खून नहीं चूसता है। ये रही उन दोनों की फ़ोटो, इसमें ग्रीन वाला मेल है, रेड वाली फीमेल है। क्या आप लोगों को पता है जो बच्चे पढ़ते टाइम पेंसिल चबाते हैं और पेन चबाते हैं वो ज़्यादा इंटेलिजेंट और क्रिएटिव होते हैं देन नॉर्मल बच्चों से। लोग उन्हें पागल पागल कहते हैं, बट ये उन्हें फैक्ट पता नहीं था इसलिए समझ जाओ कौन पागल है। और ये नहीं कि तुम लोग पेंसिल की शक्ल भसमंडी सी बना दो और कह दो मम्मी मैं चबा चबा के होशियार हो जाऊँगा, इंटेलिजेंट हो जाऊँगा, क्रिएटिव हो जाऊँगा। चलिए एट्थ फैक्ट की तरफ चलते हैं। आप लोग को पता है जो अलेक्जेंडर ग्राहम बेल है जिन्होंने टेलीफोन का इन्वेंशन किया था, और आपको पता है जो उनकी वाइफ और वो थे वो दोनों डेफ थे, मतलब बहरे थे। ये जो फोटो में आप देख सकते हैं ये टेलीफोन उन्होंने बनाया था। आपको पता है जिस बंदे ने इंडिया बॉर्डर टच करके वापस पाकिस्तान गया था इसलिए पाकिस्तान वालों ने इसको जेल में डाल दिया। अब आप जान जाइए पाकिस्तान वाले कितनी चूती हैं साले, एक बंदर को तक नहीं छोड़ते हैं। चलिए टेंथ फैक्ट की तरफ चलते हैं। क्या आप लोग को पता है जब कार के विंडोज़ ओपन होते हैं तब 10% मोर पेट्रोल और डीजल यूज्ड में आता है? क्या ये आप लोगों को पता था? नहीं पता था तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। गुड बाय।